الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب. أخرجه مسلم، وللبخاري: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل فيه، ولمسلم منه، ولأبي داود: ولا يغتسل فيه من الجنابة. آج 6 نمبر حدیث ہم پڑھ رہے ہیں جو کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کون ہے؟ تعارف آپ جان چکے ہیں. قال انہوں نے کہا، کنہوں نے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو قوسین میں آپ کو یہ جو لا يغتسل احدكم في الماء الدائم وهو جنب الفاظ مل رہے ہیں، یہ حدیث رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ یہ متن ہے. کوشش کیا کریں کہ متن جو ہوتا ہے اس کو زبانی یاد کر لیا کریں. متن کے جو الفاظ ہیں یہ بولڈ کیے ہوئے ہیں. جی، لا يغتسل، غسل نہ کرے، احدکم، تم میں سے کوئی ایک، فی الماء الدائم، کھڑے پانی میں. فی الماء پانی میں، الدائم کھڑے، کھڑے پانی میں. وہوا، اس حال میں کہ وہ جنوب، جنبی ہو، جنابت میں ہو. لا یغتسل، دو قسمیں ہوتی ہیں لا کی. ایک ہوتا ہے ناہیہ، اور دوسرا ہوتا ہے نافیہ. ناہیہ اور نافیہ دونوں میں فرق ہے. یہاں لا یغتسل ناہیہ ہے، جس سے روکا جا رہا ہے. ناہیہ جسے روکا جا رہا ہے، روکنے والا، اور نافیہ جس کی نفی کی جا رہی ہے. ایک ہے لا یغتسل، یہ ناہیہ ہے. اگر اس کو لا یغتسلو پڑھ لیں تو پھر یہ نافیہ بن جائے گا. گویا لفظوں میں بھی فرق ہو گیا کہ ناہیہ میں آخر میں کیا ہوتا ہے؟ جزم ہوتا ہے، سکون. لیکن نافیہ کے آخر میں کیا ہوتا ہے؟ گزارے ہے نا، یغتسلو. مضارع کا جو آخر ہے اس پہ پیش ہوتی ہے، رفع ہوتا ہے. تو لا ناہیہ جب شروع میں داخل کیا، کوئی تبدیلی نہیں آئی. لیکن اگر یہ لا ناہیہ ہوگا تو آخر میں کیا آ جائے گی؟ سکون آ جائے گا، جزم آ جائے گی. یہ ہو گیا لفظی فرق، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، ناہیہ اور نافیہ کا جو فرق ہے. اب آتے ہیں معنی اور مفہوم کے اعتبار سے فرق کیا ہوتا ہے. ناہیہ چونکہ اس میں روکا جاتا ہے، اس میں ہوتا ہے کہ نہ کرے. نہ کرے. اور نافیہ میں نہیں کرتا. یہ معنی فرق ہے. تو یہاں لا ناہیہ ہے، لا یغتسل نہ کرے غسل، لا یغتسل نہ غسل کرے. ہاں جی، احدکم، تم میں سے کوئی ایک. احد مذکر کے لیے ہوتا ہے، جبکہ احدا مونس کے لیے ہوتا ہے. احد مذکر کے لیے اور احدا مونس کے لیے. اسی طرح آگے کم جو ہے مذکر کے لیے ہے، اور کننا مونس کے لیے ہے. اب یہاں دیکھیں، احدکم مذکر کا خیال رکھا گیا ہے، احد میں بھی اور کم میں بھی. دونوں چیزوں میں کس کا اعتبار کیا گیا؟ مذکر کا. ایسا کیوں ہے؟ جی، ایسا اس لیے ہے کہ قرآن و سنت میں عمومی طور پر
जो सीगा बोला गया है वो मुजक्कर का ही बोला गया है, औरतें तबान उसमें शामिल होंगी, जैसा कि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया है अकीमुस्सला, अब अकीमो क्या सीगा है, अकीमो मुजक्कर का सीगा है, मुजक्कर मुखातब का है अमर में, तो मोनस के लिए लाए तो क्या आएगा अकीमना, तो मुजक्कर बोला गया, खवातीन भी तब आम उसमें शामिल होती हैं, तो गोया ये जो हुक्म है ये जो नहीं है कि तुम में से कोई ये गुसल ना करे, इसमें मैं जिक्र ये करना चाह रहा हूँ ये सारी बहस से, इसमें मोनस भी शामिल है। फिल्मा इद्दा इन, फिल्मा ऐसे पानी में, अद्दा इन जो खड़ा हुआ है, अद्दा इन दामा यदू मुस, दामा यदू मुसे, दामा यदू मुबाब है इसका, ये असल में दा विमुन था, बाद में तालील हुई तो ये दाइमुन बन गया, ये आगे तालील आता आगे पढ़ेंगे। वह हुआ जुनूबुन, इस हाल में, ये वाओ इसको कहते हैं वाओ हालिया, हालिया जिसके साथ हालत बयान की जा रही है, इस हाल में के वो जुनूबुन जुम्बी हो, जुनूबुन फुउलुन के वजन पर, ये सिफ्त मुशब्बा है, फुउलुन जुनूबुन इस हाल में के वो जुम्बी हो, जनाबत क्या होता है, जनाबत क्या होती है, आदमी यानी मियां बीवी जो है वो मीटिंग करते हैं, खास ताल्लुक कायम करते हैं, इस सूरत में वो जुम्बी हो जाते हैं, इसी तरह मर्द या औरत जो भी बसा औकात नींद की हालत में एहतलाम हो जाता है, इस सूरत में भी वो जुम्बी हो जाते हैं, तो जनाबत की हालत में खड़े पानी में तुम में से कोई एक भी गुसल ना करे, ला यग्तसिल ना गुसल करे, अहदुकुम तुम में से कोई एक, फिल्मा इद्दा इन खड़े पानी में, वहुआ इस हाल में के वो जुनूबुन जुम्बी हो, जनाबत की हालत में तुम में से कोई एक भी खड़े पानी में गुसल ना करे। अखरजहु मुस्लिमुन, इसको आप बार बार पढ़ लेंगे ना, तीन मरतबा पढ़ लेंगे इंशाल्लाह याद हो जाएगी, ला यग्तसिल अहदुकुम फिल मा इद्दा इन वहुआ जुनूबुन, तीन बार इसको दोहराएं, पांच बार दोहराएं, सात बार दोहराएं, इंशाल्लाह ये हदीस आपको याद हो जाएगी। अखरजहु, इसको निकाला है, इसको तखरीज किया है, मुस्लिमुन मुस्लिम ने, ये बात पहले वाजे हो चुकी है, दोबारा यहां से बता देता हूँ कि इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह की किताब है सही मुस्लिम, तो ये अभी आप जो किताब पढ़ रहे हैं इसका क्या नाम है, बुलूगुल मराम, ये मुस्तनद किताब नहीं, मुस्तनद से मुराद यानी इसमें इमाम साहब ने अपनी सनद के साथ हदीसें बयान नहीं की। अच्छा मैं आपको ये थोड़ा चले अंदाजा हो जाए, ये इस वक्त आपके सामने जामे तिर्मिजी है, अब देखिये इमाम तिर्मिजी रहमतुल्लाह की किताब सुनन तिर्मिजी या जामे तिर्मिजी एक बाकायदा हदीस की किताब है, जिसमें देखें इमाम साहब के उस्ताद हैं, यानी इमाम तिर्मिजी के उस्ताद है महमूद बिन गैलान, महमूद बिन गैलान के उस्ताद आगे अब्दुर्रज्जाक हैं, अब्दुर्रज्जाक के उस्ताद आगे मामर हैं, मामर के उस्ताद आगे हम्माम इब्ने मुनब्बे हैं, हम्माम इब्ने मुनब्बे के उस्ताद आगे अबू हुरैरा हैं, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस बयान करते हैं, तो ये एक सनद के साथ प्रॉपर रिवायत बयान की गई है। अब यही हदीस जो है अगर हम में से कोई अपना किताबचा लिखता है, छोटी सी कोई किताब, उसके अंदर ये हदीस नकल करेगा तो आगे क्या लिखेगा, अखरजहु तिर्मिज़ीयू, इसे इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह ने तखरीज किया, क्या मतलब अपनी सनद के साथ उन्होंने प्रॉपर ये हदीस बयान की है, तो इसी तरह हाफिज़ इब्न हज़र रहमतुल्लाह ने ऐसे किया है। तो इसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने तखरीज किया है, यानी ये अल्फाज सही मुस्लिम के अंदर मौजूद हैं, ठीक है, वलिल बुखारी, और इमाम बुखारी के लिए अल्फाज ये हैं, वा और लिल बुखारी, बुखारी के लिए
यानी सही बुखारी में जो अल्फाज, इमाम बुखारी की किताब किताब का नाम क्या है? सही सहीहुल बुखारी। कुरान करीम के बाद सबसे सही किताब वो क्या है? सही बुखारी है, उसके बाद सही मुस्लिम है। अला कुल हाल, सही बुखारी में अल्फाज क्या है? ला यबूलन्ना, हरगिज पेशाब ना करे, ये ला भी लाए नाहिया है। यबूलन्ना, ये आखिर में नून ताकीद सकीला और खफीफा दो किस्में आपने पढ़ी हैं, तो ये सकीला है, नूने सकीला, नूने ताकीद सकीला। ला या बोलना, हरगिज वाला तकमा इसमें आ जाएगा ना, हरगिज पेशाब ना करे। तो ये गर्दाने आपने इंशाल्लाह याद कर लिया काफी हद तक, मजीद भी जारी होंगी, तो साथ साथ ये गर्दान किया करें, ला यग्तसिल, ला यग्तसिला, ला यग्तसिलु, इस तरह ला यबूलन्ना, ला यबूलानी, ला यबूलन्ना, इस तरह इसकी गर्दाने किया करें। ला यबूलन्ना, हरगिज पेशाब ना करे, अहदुकुम, तुम में से कोई एक, फिल्मा इद्दाइन, खड़े पानी में, अल्लदी ला यजरी, ये अद्दाइन की तफसीर है। तो बस औकात हदीस के अंदर ही हदीस के किसी लफ्ज की तफसीर होती है। अद्दाइन का मतलब क्या है? अल्लदी ला यजरी, अल्लदी वो जो, ला यजरी जारी नहीं है, जो चलता नहीं है, उसको क्या कहा जाता है? अद्दाइन। अद्दाइन का मतलब रुका हुआ। मजीद उसकी तफसीर क्या है? अल्लदी ला यजरी, जो जारी ना हो, किसी हौज में पानी रुका हुआ है, वो जारी नहीं है, चलता नहीं है, तो ऐसे पानी के अंदर कोई एक भी पेशाब ना करे। थुम्मा यग्तसिलु फीही, फिर उसमें से गुसल करे। आदमी आया उसमें पहले पेशाब कर दिया, बाद में उसे गुसल करना शुरू हो गया, ये क्या बात हुई? यहां गुसल के लफज हैं, जबकि यहां वजू के अल्फाज हैं। जामे तिर्मिजी की रिवायत 68 नंबर है, और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से ही रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला यबूलन्ना, हरगिज पेशाब ना करे, अहदुकुम, तुम में से कोई एक, फिल्मा इद्दाइन, खड़े पानी में, थुम्मा यतवज़्ज़ऊ मिन्हु, फिर वो उसमें से वजू करे। तो यह हदीस भी सही है। तो खा वजू करे, वजू करना हो या गुसल करना हो, तो ये जायज नहीं है कि वो ऐसा करे। वली मुस्लिमिन, और मुस्लिम के लिए, मुस्लिम के अल्फाज क्या है? यानी ये रिवायत सही मुस्लिम में भी है, और मुस्लिम के अल्फाज क्या है? फी ही की जगह मिनहु के लफज हैं। थुम्मा यग्तसिलु फीहि, फिर वो उसमें गुसल करे, खड़े पानी में पेशाब किया और उसके बाद उसमें गुसल करे। और मुस्लिम के अल्फाज क्या? थुम्मा यग्तसिलु मिनहु, उससे गुसल करे। दोनों में फर्क हो गया। कैसे? बुखारी की रिवायत में क्या है कि थुम्मा यग्तसिलु फीहि, उसके अंदर जाकर गुसल करना, यानी खड़े पानी में पेशाब किया, फिर वो जो हौज है, तालाब है, जो उसके अंदर दाखिल होकर गुसल कर रहे हैं। और मुस्लिम के अल्फाज क्या है? मिनहु, हौज है, उसके अंदर उसने पेशाब किया, और एक है कि उसके अंदर जाकर अब खड़ा होकर वजू कर रहे हैं, गुसल कर रहे हैं या वजू कर रहे हैं, और एक क्या है जिस तरह मुस्लिम के अल्फाज है मिनहु के, कि उस हौज में से पानी लेकर, खड़ा तो बाहर ही है लेकिन हौज में से पानी लेकर गुसल कर रहा है, ये भी सूरत है। वली अबी दाऊदा, और अबू दाऊद के लिए अल्फाज क्या हैं सुनन अबी दाऊद में? वला यग्तसिलु फीही मिनल जनाबा, वला यग्तसिलु, गुसल ना करे। अब ये ला क्या है? वला यग्तसिलु, नहीं गुसल करता, ये ला नाफिया होगा। वला यग तसिलु, और नहीं गुसल करता, फी ही उसमें मिनल जनाबा, जनाबा से। लेकिन ज्यादा कभी बात यह है कि इसको भी आप नाहिया ही बनाए, नाहिया बनाना ज्यादा उला है, क्योंकि ये मुझे समझ नहीं आ रही, गुसल नहीं करता ऐसा, तो उसको भी लगेगा यहाँ आप इसको वला यग्तसिल, इसको नाहिया ही बनाए, वला यग्तसिल, और ना गुसल करे, फी ही उसमें,
किस में? उस हौज में, तालाब वगैरह में, मिनल जनाबा, जनाबत से, जनाबत से उसमें गुसल वगैरह ना करें। हाँ जी, तो ये हदीस नंबर 6 आपके सामने है जो आप पढ़ चुके हैं। खुलासा कलाम क्या है कि खड़े पानी में गुसल करना जनाबत की हालत में क्या है? मना है। और अगली रिवायत में क्या वजाहत होगी कि खड़े पानी में पेशाब करना भी मना है, फिर बाद में उसे गुसल। ये जो सुम्मा है ना, इसको कहा गया सुम्मा लिल इस्तिबाद। चलें इसको हम देखते हैं। हाँ जी, ये जो मैं इसका हाशिया लिख रहा हूँ अल्लाह ताला की तौफीक से, तो सुम्मा लिल इस्तिबाद ऐ बईद मिन अल अक्ल अन यफअल हाज़ा, अक्लमंद इंसान से ये बईद है कि वो ऐसा करे। यानी अक्लमंद आदमी ऐसा नहीं कर सकता कि आए हौज में आकर पेशाब करे और बाद में उसे गुसल करना शुरू कर दे। कितनी अजीब बात है। फिर जो है ना, हमने पढ़ा ثُمَّ يَغْتَسِلُ فِيهِ, ثُمَّ يَغْتَسِلُ فِيهِ, इसमें يَغْتَسِل جَزَم, इसी तरह يَغْتَسِلُ يَغْتَسِلَ, सारी हरकतें पढ़ सकते हैं। जज़म भी पढ़ा जा सकता है, नसब भी और रफा भी पढ़ा जा सकता है। यगतासिल, यगतासिला, यगतासिलू, तीनों हरकतें इसमें पढ़ना जायज है। तो इस हदीस से चंद चीजें आपने याद रखनी। पहली बात तो ये है कि शरीयत इस्लामिया इंसान की सेहत का ख्याल भी रखती है। अब देखें, जो आदमी जनाबत की हालत में, अगरचे ज़ाहरन जो आदमी जुम्बी हो, उसके चेहरे पर, उसके हाथों पे, उसके बाकी जिस्म पर गंदगी, नजासत वगैरह, गलाजत वगैरह तो नहीं लगी होती है, लेकिन ये जो अकज़ार वगैरह हैं, किसी ना किसी तरीके उसके जिस्म के साथ ये चीज़ें लाहिक होती हैं कि जो फिर पानी के अंदर शामिल हो सकती हैं। बाद में आकर कोई और उस पानी के साथ गुसल करे या वजू करे तो ये एक मुनासिब चीज नहीं है उसकी सेहत के लिए। तो शरीयत इस्लामी ने इंसान की सेहत को मद्देनजर रखा है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि इसको हम, जो आदमी पेशाब करता है खड़े पानी में या गुसल करता है जनाबत की हालत में, तो क्या ये, इसको हम क्या कहेंगे? इसको हराम कहेंगे या मकरू कहेंगे? दुरुस्त बात यह है कि ये हराम, मकरू वगैरह ये अहले इल्म की अपनी इस्तिलाहात हैं। हदीस आपके सामने है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है, लिहाजा रुक जाना चाहिए। ये नहीं कि अच्छा हराम है, हराम है तो फिर तो चले रुक जाते, मकरू है तो फिर कुछ गुंजाइश मौजूद नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया, अब ये देखिए नहीं कसीगा है, रुक जाए, ऐसा ना करे, और आगे ये भी नहीं है लेकिन इसके साथ नून ताकीद सकीला भी शामिल है, हरगिज ऐसा ना करे, तो फिर ज्यादा इस किस्म की बहसों में जाने की बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को मद्देनजर रखना चाहिए कि आपने मना फरमाया, लिहाजा हमें रुक जाना चाहिए बस। अच्छा, ये तो है फिल्मा इद्दाइम, तो जो गैर दाइम है यानी चलता है, उस पानी में जनाबत से गुसल भी किया जा सकता है और अगर कोई पेशाब भी कर दे तो हरज नहीं। बस औकात अंदर है, समंदर है या दरिया के अंदर या बहुत बड़ी नहर के अंदर अगर कोई नहा रहा है, पेशाब कर देता है तो हरज नहीं, क्योंकि वो हल्की सी नजासत को इतना ज्यादा पानी उठाता ही नहीं है। लेकिन बेहतर यह है कि वो बाहर आकर ही करे, लेकिन अगर कोई कर देता है तो हम ये नहीं कहेंगे कि आपने कोई हराम काम कर दिया है, अब आपको गुनाह भी मिलेगा, ऐसा नहीं है। जी आगे पढ़ते हैं। वान रजुलिन, और एक आदमी से रिवायत है, ऐसा आदमी साहिबन नबिया, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी बना, सहाबी बना। क्या मतलब? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी से रिवायत है। काला, उन्होंने कहा
नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है अन ये के तगतसिला गुसल करे अल मरअतु औरत बिफज़्लिर रजुली, फजल का मतलब होता है जायद, आदमी के जायद पानी के साथ, अन के तगतसिला गुसल करे, ये आप गर्दान कर लें यगसिलु यगसिलानी यगसिलूना तगसिलु तगसिलु, बल्कि ये यगतसिलु होगा, इगतसला यगतसिलु यगतसिलु यगतसिलानी यगतसिलूना तगतसिलु, तो तगतसिलु है असल में, तो अन आने की वजह से आखिर में आपको ये नसब नजर आ रहा है, जबर नजर आ रही है, तो जो भी लफ्ज आए उसकी गर्दान फौरी तौर पे किया करें। अन तगतसिल अलमरअतु, के औरत गुसल करे बिफज़्लिर रजुली, मर्द के जायद पानी के साथ, आपने मना फरमाया एक बात। दूसरा अविर रजुलु, या मर्द गुसल करे, ये असल में क्या होगा, औ यगतसिलु रजुलु, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है औ या, क्योंकि तर्जमे के अंदर ये बात हमें मालूम है गुसल करना ही है। अविर रजुलु, या आदमी गुसल करे बिफज़्लिल मरअ, औरत के बचे हुए पानी के साथ, इससे भी आपने मना किया है। हकीकत क्या है, असल क्या होना चाहिए, वल यगतरिफा जमीयान। अच्छा, इसका तर्जमा चाहिए कि वाला नहीं करना, ये अमर गायब मालूम है ना, अमर गायब है, ये क्या है, अमर गायब है, तो अमर गायब का अक्सर लोग तर्जमा क्या करते हैं, चाहिए के, चाहिए कि वो चुल्लू भरे, ये तर्जमा गलत है, क्योंकि अमर अमर ही है, उसमें चाहिए का, चाहिए की गुंजाइश नहीं है। वल यगतरिफा जमीयान, और चुल्लू भरे, जमीयान इकट्ठे, ये मुराद है यहां से मियां बीवी की है ना, मियां बीवी यहां से मुराद है, कोई आम इधर से नहीं मुराद ले सकता, कोई भी मर्द और औरत, ये हराम है और ये सोचा भी नहीं जा सकता, ये मियां बीवी के बारे में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है औरत गुसल करे मर्द के बचे हुए पानी से, मर्द आया उसने गुसल किया पानी अब बचा हुआ टब के अंदर, औरत आकर उससे गुसल ना करे, उसका जो बचा हुआ पानी है उसके साथ गुसल ना करे, इसी तरह औरत ने किया है गुसल वगैरह तो मर्द आकर ऐसा ना करे, उसका जो खामद है वो ऐसा ना करे। वलयगतरिफा जमीयान, और वलयगतरिफा, और वो चुल्लू भरें, इगतरफा यगतरिफ उसे है ना, जमीयान इकट्ठे, यानी टब है या जो भी बड़ी चीज, उससे दोनों इकट्ठे ही चुल्लू भरें, दोनों इकट्ठे ही वहां से पानी लें। अखरजहु अबू दाऊदा, इसे इमाम अबू दाऊद ने तखरीज किया, वन्नसाई, और इमाम नसाई ने, व इस्नादहु सहीहुन, और इसकी सनद सही है। तो यहां से पता चल गया कि जो बचा हुआ पानी है उससे गुसल करना, इससे बचना चाहिए, लेकिन अगली हदीस को साथ मिलाएंगे फिर बात ज्यादा वाज़ेह होगी। वान इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा, और अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास कौन है, इन्हें बल्कि नाम वाज़े है, यहां नाम नहीं लिखा, तो नाम आपका अब्दुल्लाह है, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, अब्बास आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा है, तो ये गोया आपके चचा जाद हुए अब्दुल्लाह इब्न अब्बास। हिजरत से 3 साल पहले अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा पैदा हुए हैं, और 68 हिजरी में आप रज़ियल्लाहु अन्हु ताइफ जगह पे फौत हुए हैं। बहुत ज्यादा अहादीस हैं और बड़े शानदार सहाबी हैं, तारुफ की जरूरत नहीं, बहुत मारूफ हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है, अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना थे यग्तसिलु गुसल करते बिफ़ज़्ली मैमूनता मैमूना रज़ियल्लाहु अन्हा के बचे हुए पानी के साथ। अल्लाहु अकबर। अब ये देखें इसमें मना किया गया नहा का लफ्ज है और इसमें है कि आपने गुसल किया, तो क्या ये दोनों ये रिवायतें आपस में एक दूसरे के खिलाफ हैं? नहीं। इसमें आप मुस्तला में उसूल हदीस में ये उसूल पढ़ेंगे और बल्कि पढ़ लिया होगा कि दो अहादीस जब बज़ाहर एक दूसरे के खिलाफ मालूम हो उनमें कई काम किए जाते हैं। सबसे पहला काम क्या होता है कि उनका कोई मफहूम तलाश कर लिया जाता है, एक जैसा कोई मफहूम उसे निकल आए, नहीं तो फिर नसख होता है, एक को नासिख और दूसरा हुक्म जो है मनसूख हो जाता है। यानी यूं समझे कि मैं चले इसको जिक्र कर देता हूं, जब दो अहादीस एक दूसरे के बज़ाहर मुखालिफ हों सबसे पहला काम क्या होता है? तत्बीक, दोनों को सामने रखकर ऐसा मफहूम लेकर आना जिसके साथ दोनों हदीसों पर अमल हो सके, उसे तत्बीक कहते हैं। दूसरा क्या होता है? नसख। नसख का क्या मतलब होता है? खत्म हो जाना। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले कब्र की ज़ियारत से मना किया, कब्रिस्तान की, तो बाद में कब्रिस्तान की ज़ियारत का हुक्म दे दिया, तो हम पहले पहली वाली हदीसों को क्या कहेंगे कि वो मनसूख हो चुकी हैं, लिहाजा अब उन पर अमल नहीं होगा। और अगर ये भी ना हो सके फिर तीसरा दर्जा होता है तरजीह। एक रिवायत को दूसरी रिवायत पर तरजीह दे दी जाती है। अगर ये तीनों काम ना हो सके फिर चौथा काम होता है अत्तवक्कुफ। खामोशी। तो हम यहाँ क्योंकि पहली सूरत तत्बीक है तो तत्बीक यहाँ देंगे इंशाल्लाह। देखें अगली हदीस भी साथ मिला ले, वाली अस्हाब सुनन, और सुनन के मुअल्लिफीन के लिए है अस्हाब, अस्हाब सुनन। सुनन से मुराद अबू दाऊद, नसाई, तिर्मिजी, इब्न माजा वगैरह हैं जिनके शुरू में सुनन आता है, सुनन तिर्मिजी, सुनन अबू दाऊद वगैरह। तो उनके अस्हाब के लिए मतलब यहाँ मुअल्लिफीन, यानी सुनन के जो मुअल्लिफीन है उनके पास अल्फाज क्या है? इग्तसला गुसल किया, बाज़ु अज़वाज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ अज़वाज ने, क्या मतलब किसी बीवी ने, फी जफना, तीन टब में, जफना बड़े टब को कहा जाता है, फजाआ तो आप आए, कौन? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लियग्तसिला, ताकि आप गुसल करें, मिनहा उससे, किससे? जफना से, टब से। फ़क़ालत लहू, तो उन्होंने आपसे कहा, किन्होंने? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया ने, किनसे कहा? आपसे कहा, इन्नी, बेशक मैं, कुंतु थी, जुनुबन, जुम्बी, मैं जुम्बी थी, जनाबत की हालत में थी जब मैंने ये गुसल किया है। फ़क़ालत, तो आपने फरमाया, इन्नल माअ ला युजनिबू, पानी तो जुम्बी नहीं होता, जुम्बी आप थी, आपने उसके साथ गुसल कर लिया तो जो बचा हुआ पानी वो तो जुम्बी नहीं है। वसहहहु तिर्मिजी व इब्न खुज़ैमा, इस हदीस को इमाम तिर्मिजी और इमाम इब्न खुज़ैमा ने सही करार दिया। तो यहाँ से क्या पता चल गया? अब ये देखें, एक ही सात नंबर रिवायत और दूसरी आठ और नौ नंबर आपके सामने है। सात नंबर रिवायत में आपने देखा आपने मना किया है, और दूसरे नंबर पर जो दो रिवायतें हैं उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गुस्ल किया है मैमूना रज़ियल्लाहु अन्हा के बचे हुए पानी के साथ। तो इसमें कई बातें तत्बीक के हवाले से शारहीन ने नकल की हैं। पहली बात तो ये है कि अगर
किसी की अहलिया पढ़ी लिखी है, मतलब क्या है, उसे तहारत वगैरह का इलम है, जिस तरह हमारी उम्महात थी उन्हें तहारत के मसाइल का पता होता था कि मैंने कौन सा पानी टब के अंदर रहने देना है, कौन सा गिराना है वगैरह वगैरह। तो नजासत वाला, गंदगी वाला पानी जो भी होता है उसको गिरा दिया जाता है। यानी जिस औरत को इन चीजों का पता है उसका बचा हुआ पानी खामद इस्तेमाल कर सकता है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस टब से पानी लेकर गुसल किया है, यग्तसिल मिन्हा के अल्फाज। लेकिन जिसको इन चीजों का नहीं पता, कि वो ख्याल ही नहीं करती, गंदा पानी वो भी टब के अंदर ही, साफ पानी वो भी उसी के अंदर ही, तो इस सूरत में फिर ममानत है। और दूसरी बात क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मना फरमाया और फिर बयान जवाज के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गुसल कर भी लिया कि ऐसा नहीं बल्कि जायज भी, जवाज भी मौजूद है। बाहर सूरत खुलासा कलाम यह है कि बचा हुआ पानी किसी का भी हो, अगर उसके अंदर ज़ाहरन कोई गलाजत, कोई गंदगी वगैरह मौजूद नहीं है, वो पानी जैसे पहले था, ताहिर भी था और मुताहिर भी था, वो बिल्कुल ताहिर और मुताहिर रहेगा। अगर उसमें कोई तब्दीली वगैरह वाकई हो जाए, जिससे औसाफ़ सलासा की आपने बात पढ़ी, तो फिर उसके लिए औसाफ़ सलासा को देखने का जो हुक्म है वो हम देखेंगे। तो ये आपकी 9 अहादीस अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी हैं। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।